तो मैंने इसका अभी पुल्ली निकाला हुआ है। तो आप देख सकते हैं पुल्ली में दो टुकड़े हो गए, पूरा डैमेज हो गया पुल्ली। उसकी वजह से क्या हो गया था, पूरा बैटरी भी डाउन हो गया था। तो कस्टमर का गाड़ी हमने जाके उधर पिकअप करके लेके आए। तो हमें आपको पुल्ली रिमूव कैसा करने का मैंने अभी बताऊंगा आपको। तो ये देखो, इसमें एक टूल बैठता है, स्पेशल टूल। आपको स्पेशल टूल लगाना पड़ता है। उसके बाद में इसको क्या करना पड़ता है, ऐसा बैठा रहता है ना, तो आपको क्या करना पड़ता है, यहाँ स्पेशल टूल लगा के 50 नंबर का टॉस्की इसको बैठता है यहाँ पर ऐसा। 50 नंबर का टॉस्की आपको यहाँ पर लगाना पड़ता है। ये 50 नंबर का टॉस्की लगा के आपको क्लॉकवाइज घुमाना पड़ता है। जो टाइट की तरफ आपको घुमाना पड़ता है वो लूज हो जाता है। तो मैं आपको अभी उसका फिटिंग करने का मैं आपको मैं दिखाऊंगा। ये देखते हैं, मैं हमने इसको अभी दूसरा नया वाला पुल्ली लाया हुआ है। क्या करेंगे, इसको अभी ये फिटिंग करेंगे। तो अभी ये फिटिंग करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, ये दोनों भी इसकी जो टूल्स है लगाना पड़ेगा। देख सकते हैं, मैं इसको अभी टूल फिटिंग करके लिया है। तो इसको क्या करेंगे, अभी यहाँ पर डाल के लेंगे। आपको ऐसा पकड़ के ये जो टेंशनर है ये लगाना पड़ता है। तो ये कुछ गाड़ी है। तो मैंने इसको अभी फिटिंग करके लिया है, फिटिंग कर रहा हूँ अभी भी। तो ये जो पुल्ली जो मैंने अभी लगाया है ना टूल, उसको आपको क्या करना है, 16 नंबर का पाना लगाना पड़ेगा। और जो टॉस्की हमने लगाया था उसको 10 नंबर का रिंग लगाना पड़ेगा। 10 नंबर का रिंग लगा सकते हैं, नहीं तो आप बॉक्स बैठा तो बॉक्स बैठा लगा सकते हैं। तो आपको क्या करना है, लूज के टाइप में इसको, ये जो रिंग है लूज के साइड में आपको घुमाना है। लूज के साइड में आप घुमाएंगे तो ये टाइट हो जाएगा। ओके, तो हमने भी वो फिटिंग करके लिया है। फिटिंग करने के बाद में ये जो टेंशनर है इसको आपको 15 नंबर का जो पट्टी बना रहता है उसको पकड़ के अपनी तरफ खींच के लेना है। और उसके बाद में आपको बेल्ट डाल के लेना है। मालूम हो गया ना, इको स्पोर्ट। ऐसे और उनके लिए मानी काटो को जाना को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। थैंक यू।